Hello students of class 12, I welcome you in today's English literature lecture. Today we'll study the story An Astrologer's Day written by R.K. Narayan, part 2. The story starts. Punctually at midday, he opened his bag and spread out his professional equipment, which consisted of a dozen cowrie shells, a square of cloth with obscure mystic charts on it, a notebook, and a bundle of palm rod writing. His forehead was resplendent with sacred ash and vermilion, and his eyes sparkled with a sharp, abnormal gleam, which was really an outcome of a continual searching look for customers, but which his simple clients took to be a prophetic light and felt comforted. The power of his eyes was considerably enhanced by their position, placed as they were between the painted forehead and the dark whiskers which streamed down his cheeks. Even a half-wit's eyes would sparkle in such a setting. To crown the effect, he wound a saffron-colored turban around his head. This color scheme never failed. People were attracted to him as bees are attracted to cosmos or dahlia stalks. He sat under the boughs of a spreading tamarind tree which flanked a path running through the town hall park. It was a remarkable place in many ways. A surging crowd was always moving up and down this narrow road, morning till night. A variety of trades and occupations was represented all along its way. Medicine sellers, sellers of stolen hardware and junk, magicians, and above all, an auctioneer of cheap cloth who created enough dine all day to attract the whole town. बच्चों, क्योंकि ये कहानी है तो इसमें आपको केवल अर्थ जानना होगा, क्योंकि इसमें किसी भी प्रकार का एक्सप्लेनेशन नहीं आएगा, तो आपको मैं केवल अनुवाद बता देती हूँ। रोज़ की भांति दोपहर को उसने अपना थैला खोला तथा अपने व्यवसाय से संबंधित सामान फैला दिया, जिसमें एक दर्जन कौड़ियाँ थीं, कपड़े का एक वर्गाकार टुकड़ा था जिस पर अनजानी रहस्यमयी आकृतियां बनी हुई थीं, एक नोटबुक थी और ज्योतिष की लिखाई वाले कागज़ों का एक बंडल था। उसका मस्तक पवित्र भस्म वरोली से दमकता रहता था। उसकी आंखें एक विचित्र तेज के साथ चमक रही थीं, जो वास्तव में लगातार ग्राहकों को खोजते रहने के कारण वैसे हो गई थीं जिन्हें उसके भोले भाले ग्राहक एक दिव्य प्रकाश वाली समझते थे तथा सुख का अनुभव करते थे। उसके पुते हुए माथे व गालों पर छाए हुए गलमुच्छों के मध्य में स्थित उसकी आँखें अपनी स्थिति के कारण बहुत अधिक शक्तिशाली प्रतीत होती थीं। एक मूर्ख तक की आंखें इस तरह की स्थिति में चमकीली बन सकती हैं। इस प्रभाव को और अधिक बढ़ाने के लिए वह अपने सिर के चारों तरफ भगवा रंग का साफा बांधता था। वह रंग योजना कभी व्यर्थ नहीं जाती थी। लोग उसकी तरफ इस भांति आकर्षित होते थे जैसे मधुमक्खियां कॉस्मस या डहलिया के पौधों की तरफ आकर्षित होती हैं। टाउन हॉल पार्क में से गुजरती हुई सड़क के किनारे पर एक इमली के वृक्ष की फैली हुई शाखाओं के तले वह बैठा करता था। अनेक बातों में वह एक बढ़िया स्थान था। सवेरे से
लेकर रात तक उस सकरी सड़क पर इधर से उधर भीड़ उमड़ती रहती थी। उस सड़क पर किनारे किनारे भांति भांति के व्यापार तथा कामों का प्रतिनिधित्व था। औषधि विक्रेता, चुराए हुए काठ कबाड़ के विक्रेता, जादूगर लोग और इन सब से बढ़कर सस्ते कपड़े का एक नीलाम करता जो पूरे कस्बे को आकर्षित करने के लिए सारे दिन शोरगुल मचाता रहता था। Next to him in vociferousness came a vendor of fried groundnut, who gave his ware a fancy name each day, calling it Bombay ice cream one day, and on the next Delhi almond, and on the third Raja's delicacy, and so on and so forth. And people flocked to him. A considerable portion of his crowd delighted before the astrologer too. The astrologer transacted his business by the light of a flare which crackled and smoked up above the groundnut heap nearby. Half the enchantment of the place was due to the fact that it did not have the benefit of municipal lighting. The place was lit up by shop lights. One or two had hissing gas lights, some had naked flares stuck on poles, some were lit up by old cycle lamps, and one or two, like the astrologers, managed without lights of their own. It was a bewildering crisscross of light rays and moving shadows. This suited the astrologer very well, for the simple reason that he had not in the least intended to be an astrologer when he began life, and he knew no more of what was going to happen to himself next minute. He was as much a stranger to the stars as were his innocent customers. Yet he said things which pleased and astonished everyone. That was more a matter of study, practice, and shrewd guesswork. All the same, it was as much an honest man's labor as any other, and he deserved the wages he carried home at the end of the day. शोरगुल मचाने में उसके बाद नंबर आता था भुनी मूंगफली वाले का, जो प्रत्येक दिन अपने सामान को एक सुंदर नाम दे दिया करता था। किसी दिन उसे मुंबई की आइसक्रीम कह देता था, अगले दिन उसे दिल्ली के बादाम कहता, और तीसरे दिन उसे राजा की मिठाई इत्यादि इत्यादि कहा करता था, तथा उसके चारों तरफ लोग जमा रहते थे। इस भीड़ का एक बड़ा भाग ज्योतिषी के सामने जमा रहता था। एक लपलपाती हुई रोशनी के सहारे ज्योतिषी अपना व्यापार चलाता था, जो पास के मूंगफली के ढेर के पास चटक चटक कर धुआं उड़ाती हुई जला करती थी। उस स्थान का आधा आकर्षण तो इस तथ्य के कारण था कि उसे नगरपालिका की रोशनी का कोई लाभ नहीं था। उस स्थान को दुकानों की रोशनियों का प्रकाश मिलता था। एक या दो के पास फुसकार भरती हुई गैस की बत्तियां थीं, कुछ के पास बांसों में लगी हुई नंगी लपटें थीं, कुछ साइकिल की पुरानी बत्तियों से प्रकाशित थीं, तथा एक या दो ज्योतिषी की भांति अपनी स्वयं की रोशनी के बिना ही काम चला रहे थे। वहां पर रोशनी की किरणें वह चलती फिरती छायाएं एक दूसरे को काट रही थीं। यह ज्योतिषी को बहुत माफिक पड़ता था, यानी उसको बहुत ठीक पड़ता था। इसका सीधा कारण था कि जब उसने अपना जीवन शुरू किया तो उसका कोई इरादा ज्योतिषी बनने का नहीं था,
तथा वह औरों के भविष्य के बारे में उतना ही अनजान था जितना वह अपने स्वयं के भविष्य के बारे में अनजान था। वह नहीं जानता था कि अगले मिनट में उसे स्वयं को क्या होने वाला है। वह नक्षत्रों के बारे में उतना ही अनजान था जितने उसके भोले भाले ग्राहक हुआ करते थे। फिर भी वह ऐसी बातें बनाता था जो हर एक को प्रसन्न व आश्चर्यचकित कर देती थी। यह सब उसके निरीक्षण अभ्यास तथा चालाक अनुमान की बात हुआ करती थी। फिर भी उसके परिश्रम में उतनी ईमानदारी थी जितनी कि किसी भी ईमानदार के परिश्रम में हो सकती थी, तथा दिन के बीतने पर जो कुछ कमाई वह घर ले जाता था वह उसके योग्य होती थी। तो आज के लिए बच्चों इतना ही। इसके आगे का भाग नेक्स्ट लेक्चर में लेकर आएंगे। तब तक के लिए थैंक यू।